बुढ़वा ले एक बाल्टी पानी भर गाय पानी पियाई लेके आप लो हां बाल्टियां का है तो सुबह कहां गया तो हुआ कहां पर अरे मारा नहीं भर हुआ निकल गया मारा तंग बुलाया है एकदम से हां अरे ये क्या हमारे मुड़ा में कहां तो है कि भारत का है अरे तो हुआ कहां घुस गए पता ना चल पानी भरे हमारे घर हम कैसे पकड़ के भराई का भरे का धान्य हम सारे बल्किया हमारे हम अरे हुआ कहां चढ़ गए भाई तंग बुलाया हम तुम्हार खांसी हमका तंग बुलाया है एकदम से तुम्हार का बड़ी बात एकदम से तंग बुलाया है तुम्हार खांसी हां आओ भाई तू अरे यार तू हमारे ऊपर कहां भाई तू तंग बुलाया है एकदम तोहार खांसी सुख अरे भाई क्या बताई का जानी कौन खांसी आई है तोहरे जवान कोरोना तो ना आई कोरोना जवान हम लगा तो बताओ करे कहूं चल बैठ यहीं बैठ यहीं हम भरी का बैठ यहीं भरो ये का है कि बच्चियां कहां चली गए चाचा या हुआ कहां पहुंच गए सारे तुम्हारे जवान एकदम तंग बुलाया हो जवान तू अब तक पकड़ेंगे कब तक हमें कहां चला हुआ कारे तू जवान एकदम राजा अरे हुआ है तोहार खांसी होई का खपड़िया बाल्टियां डाली मिलता कहीं ना पानी भरो चल सारे आप है डॉक्टर के बताओ पानी चल चल मोटरसाइकिल बाइक